आपके पास पोको C71 है या फिर 61 है तो उसके अंदर कैमरा साउंड कैसे ऑन ऑफ कर सकते हैं या फिर कैमरा साउंड कैसे चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है कैमरा पे, 3 डॉट पे जाना है और यहाँ पे दिख जाएगा सेटिंग का ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की साइड जाना है, यहाँ पर आपको दिख जाता है शटर साउंड, इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हो। ठीक है, जैसे कि साउंड बंद और ऑन कर सकते हो। बाकी कस्टमाइज पे जाओगे तो यहाँ पर आपको दिख जाता है साउंड, इस पर आप टैप कर लोगे तो यहाँ से आप अपने हिसाब से जो भी साउंड लगाना चाहते हो यहाँ से आप लगा लेंगे। ठीक है, जैसे कि अब यहाँ पर आपने फ़ोटो पे साउंड लगाया और ऐसे फ़ोटो क्लिक किया तो इस तरह से आपके फ़ोन में साउंड आएगा। अब रही बात एक किस मेजर में काम आता है, ज़्यादातर अगर आप खुद अकेले हो और आपने टाइमर लगा रखा है तो उस टाइम में काफ़ी वर्क करता है। जिससे पता चलता है कि सामने वाला बंदा को कि नेविगेट होता है कि भाई टाइमर चल रहा है, इतने टाइम में आपका ऑटोमेटिकली फ़ोटो क्लिक हो जाएगी, तो जाके आप पोजीशन लेके आप बड़े आराम से फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। बाकी रही बात इन साउंड को भी बंद करना है तो टाइमर को बंद कर लेना है। अब सेटिंग पे जाना है, अब साउंड को भी बंद कर लेंगे तो आपके फ़ोन में कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे साउंड नहीं आएगा इस तरह से। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।